ये देखो हमारी मेहनत काम आई। YouTube शिक्षा ये ढक्कन तो लगाई थी। हे गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, एकदम मजेदार होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ और एकदम स्वस्थ। तो आज है वेडनेसडे और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को जो मेरा ट्यूसडे वाला व्लॉग था वो अच्छा लगा होगा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वो अच्छा लगा होगा, क्योंकि उसमें मैंने थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव तरीके से बना रखा है वो वीडियो, और थोड़ा बहुत उसमें फास्टिंग के बारे में बता रखा है। फिलहाल तो मैं उठ चुका हूँ दोस्तों, अभी चलता हूँ, फ्रेश वगैरह होता हूँ, उसके बाद देखते हैं आज का दिनचर्या कैसा रहता है और आज के दिन हम क्या करते हैं और कहाँ जाते हैं, आज देखते हैं। अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। और एक और चीज़ है कि मेरा जो दिनचर्या है उसमें मैं दिन में या शायद से रात को जो है मैं गेम खेलता हूँ। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताना, मेरे को वो वाले क्लिप्स भी थोड़े बहुत डालने चाहिए या फिर नहीं डालने चाहिए, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है। मतलब किसी किसी लोगों को अब बोरिंग सा लगेगा, अब किसी किसी को अब देखना होगा, क्या पता, मुझे भी तो अब जानना ज़रूरी है कि किसको क्या चाहिए किसको क्या नहीं चाहिए बोलकर। तो ठीक है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना मेरे को, ठीक है। तो अभी हम लोग जो है ना बहुत बड़ी दुविधा में फंस रखे हैं। हम लोग सोच ही रहे थे कि वॉशिंग मशीन कैसे ठीक करें बोलकर। तो हमारे लिए आज की सबसे बड़ा चैलेंज यही है कि हम वॉशिंग मशीन कैसे ठीक करें बोलकर। एक्चुअली हुआ क्या वॉशिंग मशीन में कि ना उसमें पानी रुक नहीं रहा है। जब हम पानी डालते हैं उसमें तो उसमें जो है पानी स्टे नहीं हो रहा है, तो उसके चक्कर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। हमने पिछले बार के ठंड में हमने हाथ से कपड़े धोए थे। इस बार के ठंड में भी लगभग दिसंबर तक आ चुका है, हमने हाथ से ही कपड़े धो रखे बोलकर। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि बनवा लो, ये कर लो, वो कर लो, लेकिन बनवाने के लिए लोग आते ही कहाँ हैं, बुलाते हैं आते ही नहीं, बुलाते हैं आते ही नहीं है। अभी हम लोगों ने यूट्यूब में देख के, जैसे कि सारी मिडिल क्लास फैमिलियाँ, इंडियन फैमिलीज़ जो होती है वो सब कुछ यूट्यूब से देख के सीखना चाहते हैं। वैसे आजकल यूट्यूब में सब कुछ मिल जाता है, तो हम लोग भी उसी प्रकार से देख के करना चाह रहे थे। तो थोड़ा बहुत तो हमने समझ लिया, लेकिन फिर भी पानी नहीं रुक रहा है। अब मेन लगता है कि मेन जो इसमें वॉशिंग होता है उस वाले के अंदर शायद पैसे या सिक्के कुछ फंसे होंगे, तो वो देखते हैं। चलो यार रहता है वॉशिंग मशीन के ड्रम खोलने के बाद आपको दिखेगा, और वॉशिंग मशीन के फिल्टर में कितना गंदा है। यो तो खोल दिया मैंने, अब यो कसर निकालचा पानी बोगी रहा देखिए वॉशिंग मशीन का ड्रम देखिए जो प्लास्टिक को के साथ मैंने कुछ दिन पहले ही किया था, वीडियो भी खेच रखे खराब कर लास। पूरा वॉशिंग मशीन का क्लीनिंग का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन रहेगा। चलो गाइस, फाइनली पानी रुक गया इसमें, पानी रुक गया। देखो पानी निकाल के दिखाता हूँ मैं, देखो अभी पानी रुका हुआ है। ये देखो हमारी मेहनत काम आई। YouTube शिक्षा फाइनली हमारा लक्ष्य पूरा हो चुका है, हमने काम कर लिया वो जो हम करना चाह रहे थे। यस, मैं ब्रेकफास्ट खा रहा हूँ, तो मैं दिखाता हूँ ब्रेकफास्ट में क्या खा रहा हूँ बोलकर। ये है वही कल रात की जो गीली रोटी बची हुई थी, वो ये रोटी और ये आलू की सब्जी थोड़ी सी, और ये स्प्राउट्स, इसमें ये चाट मसाला यहाँ गिर गया है देखो। A few moments later. अभी हो चुकी है शाम, क्योंकि मैं जो हूँ ना मैं तो सो गया था। सीरियसली बताऊँ तो मैं, मतलब ऐसा है मेरा सीन कि मैं घर से कहीं निकलता नहीं ज़्यादातर आजकल। आप लोगों को भी पता है, नहीं तो आप लोगों को तो ये खुद पता है कि मेरा जो कंटेंट है वो मतलब ट्रैवलिंग से रिलेटेड है, थोड़ा बहुत, ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ा बहुत ट्रैवलिंग से रिलेटेड भी है, और मंदिर वगैरह, ट्रैकिंग एंड ऑल दैट स्टफ आपको सब पता ही है। लेकिन आजकल मैं घर से थोड़ा कम निकल रहा हूँ, इसलिए मैं घर में ही रहता हूँ। तो आज तो दिन भर कुछ नहीं किया, बस थोड़ा बहुत अपना वही कॉलेज का असाइनमेंट वगैरह किया, उसके बाद फिर मैं सो गया। अभी उठा हूँ मैं जस्ट, और पता है क्या है, मेरे दोस्त लोग बैठे हुए हैं ऊपर कहीं, तो मैं जाता, लेकिन क्या करूँ, भाई के पास गाड़ी नहीं है। भाई के पास गाड़ी नहीं है भाई। मेरी गाड़ी है, लेकिन वो मेरी गाड़ी ख़राब हो रखी है। मेरी जो MT है वो ख़राब हो रखी है, मतलब उसका टायर वगैरह, रिम वगैरह कुछ ख़राब हो रखा है। सिस्टम तो मैंने बना भी नहीं रखा उसे अभी। और अगर इन केस अगर मैं अभी निकल भी जाऊँ घूमने के लिए ना, फिर पता ये रात हो जाती है यार, फिर मैं नहीं आ पाता। अब प्रॉब्लम ये भी है कि अभी मैं चले गया तो कम से कम 8-9 बजे घर आऊँगा, फिर क्या फ़ायदा। और वैसे भी 7 या 7:30 बजे तो मेरे को जिम जाना होता है, तो जिम तो मैं कभी मिस नहीं करता यार। अभी बहुत टाइम हो गया, मतलब कि कंसिस्टेंसी है, डिसिप्लिन है, तो रखता हूँ बस मैं फालतू ज़्यादा इधर तो घूमता नहीं हूँ, इसलिए तो कुछ तो किया नहीं आज दिन भर मैंने। तो ऐसा है, और क्या क्या इक्विपमेंट्स वगैरह हैं तो मैं आपको दिखाऊंगा आज, मे भी हो सके तो शायद दिखा दूंगा आपको मैं। गाइस अभी मैं तैयार हो चुका हूँ और अभी टाइम हो रहा है 7:07। तो दोस्तों मेरा जिम जाने का समय हो चुका है। निकलता हूँ जिम फटाफट यहाँ से अब, और कोशिश करूँगा कि आप लोगों को जो है थोड़े बहुत शॉर्ट्स वगैरह दिखा दूँ जिम के अंदर के। फटाफट से पानी वगैरह भर के निकलते हैं जिम के लिए। अब आप लोगों को मैं डायरेक्ट सीधा जिम में मिलूँगा।
तो दोस्तों मैं फाइनली जिम पहुंच चुका हूं। काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही है मेरे को, आप देख सकते हैं मुंह से कैसे धुआं निकल रहा है। तो अभी तो वहाँ पर गाना गुना बज रहा है तो कॉपीराइट का इशू होता है, इसलिए मैं दिखाऊंगा नहीं अभी। जब जिम थोड़ा बहुत खाली होगा ना तो उसके बाद फिर मैं आप लोगों को जिम का टूर करवाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी तो खाली हो चुका है जिम और अभी टाइम हो रहा है 9:15 के आसपास। हमारा भी घर निकलने का टाइम हो गया है। तो मैंने आपको बताया था ना कि जैसे जिम खाली होगा तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा यहाँ पर। आप लोगों को मशीन के बारे में बताने की ज़रूरत तो नहीं होगी शायद मेरे को, आप लोगों को तो पता ही होगा क्या क्या मशीन है। जिसको नहीं पता तो थोड़ा बहुत बता दूंगा मैं, कोई बात नहीं। ये देखो स्टार्टिंग यहाँ से होती है, ठीक है। हमारे लेग के एक्सरसाइज के लिए मशीन इधर है और ये स्मिथ मशीन है हमारा, ये एब्स के लिए है, ये बैक और शरक्स के लिए है, ये मल्टी यूज़ के लिए आता है, ये लेग के लिए है और ये भी जो है केबल्स वगैरह है, चेस्ट बाकी जो भी आपको मारते हो मार लो इसमें। रोहन यहाँ पर घूम रहे हैं ऐसे ही जंगली सूअर दिखाने वाले। ये एब्स के लिए है, ये शोल्डर्स के लिए है, ये पैक डेक फ्लाई है, ये लैट पुल डाउन है, ये प्रीचर कर्ल का बाइसेप का है, यहाँ पर साइकिल वगैरह है, आगे शीशे लगे हुए हैं थोड़े से। ये भी चेस्ट के लिए है और बैक के लिए है, ये इंक्लाइन के लिए है, वो प्लेट है और ये ऐसे ही पड़ा हुआ है। ये डिक्लाइन का है, ये ट्रेडमिल है। क्या बन चाहिए यो मशीन का नाम तो लिखे बन चाहिए ना यहाँ, जो भी है आपको पता ही है। इसमें बैक मारते हो आप, डिप्स मार सकते हो, हाँ लोअर चेस्ट के लिए मार सकते हो। बस वही है। ये टेबल है, यहाँ पर डंबल पड़े हुए हमारे पास लास्ट डंबल है 40 kg का, 40 kg लास्ट। जो रोहन मार रहे हैं यहाँ पर ट्राइसेप दिखा दो यार। चलो फिर मैं अपने बच्चे कुछ थोड़े बहुत एक्सरसाइज कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं भी घर निकलता हूँ। ओ भाई, तो दोस्तों मैं घर आ चुका हूँ। इतना ज़्यादा ठंडा लग रहा था ना भाई, ऊपर से रास्ता भी बंद था, दूसरे रास्ते से घूम के आना पड़ा, लंबा घूम के आना पड़ा मेरे को। तो दोस्तों अभी तो मैं फ़िलहाल कपड़े चेंज करता हूँ, हाथ मुँह धोता हूँ अपने, और थोड़ा सा कपड़े वगैरह चेंज करने के बाद फिर मिलता हूँ आप लोगों से। मैं आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर दिखाना चाहूँगा कि मैं खाना क्या खाने वाला हूँ बोलकर, आप लोग भी सरप्राइज़ हो जाओगे वो चीज़ देख के। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मिलता हूँ अभी थोड़ी देर में कपड़े चेंज करने के बाद। ये देखो दोस्तों, प्रोटीन इंटेक भी तो ज़रूरी है। ये है पनीर, 100 ग्राम पनीर, क्योंकि मैं नॉनवेज तो खाता नहीं इसलिए 100 ग्राम पनीर है, और चाट मसाला डाल रखा, बस इतना सही तो है, और थोड़ा सा गर्म पानी, बस दैट्स इट। हाँ तो दोस्तों मैं आप लोगों को बोल रहा था ना कि मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि मैं क्या खा रहा हूँ आज डिनर पे बोल के तो वो कुछ ज़्यादा ही ऑफ टॉपिक है, मतलब कि जो नॉर्मल लोग डिनर खाते हैं ना तो उससे काफ़ी ज़्यादा ऑफ टॉपिक है वो। तो आप देखने के लिए तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं देखने के लिए? तो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, देखो गाइस। वाह, मोमो, सूप, चटनी, वाह भाई वाह वाह, ये है असली नेपाली खाना। अगर आप नेपाली हो और आपने मोमो को मना कर दिया तो आप फिर ये समझ लो कि आप नेपाली हो ही नहीं फिर, क्योंकि मोमो प्यार है एक नेपाली का। समझ सकते हो आप लोग। चलो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है दोस्तों, और मिलते हैं जल्दी अगले व्लॉग पे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।